झारखंड, एक ऐसी जगह जहां चारों तरफ घने जंगल हैं, ऊंचे ऊंचे पहाड़, लाल मिट्टी और धरती के नीचे छुपे अनगिनत खजाने। यहाँ की जमीन सिर्फ खनिजों से ही नहीं, बल्कि अनगिनत कहानियों से भी भरी हुई है। दिन में ये जगह जितनी शांत और खूबसूरत लगती है, रात होते ही उतनी ही डरावनी हो जाती है। यहाँ के जंगलों में आज भी लोग रात के बाद जाने से डरते हैं। और इन्हीं जंगलों के बीच एक पुरानी बंद पड़ी खदान है, जिसे लोग आज भी शापित खदान कहते हैं। कहते हैं कई साल पहले ये खदान पूरी तरह चालू थी। हर दिन मजदूर नीचे उतरते थे, धरती के गहरे अंधेरे में, जहां सूरज की रोशनी कभी नहीं पहुंचती। उनके पास होता था सिर्फ एक टॉर्च और दिल में थोड़ा सा हौसला। सब कुछ सामान्य चल रहा था, जब तक कि एक रात सब कुछ बदल नहीं गया। आगे क्या हुआ ये जानने के लिए पूरी वीडियो देखिए। पूरी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है या चैनल में जाकर देख सकते हैं।